हेलो वीवर्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम बात करेंगे कि जैसे कि एकदम से सर्दी आ गई है तो बच्चों के लिए बहुत ख़तरनाक है। तो हम ऐसा क्या करें कि बच्चा एकदम से सर्दी ना पकड़े, उसको सर्दी ना लगे, सीने में जकड़न ना हो, नज़ला ना हो, खांसी ना हो, इन सब चीज़ों से वो बचा रहे। तो बहुत ही अच्छा घरेलू उपाय मैं आपको बताने वाली हूँ कि बच्चा बिल्कुल भी सर्दी नहीं होगी बच्चे को, अगर आपने ये उसको स्टार्टिंग से ही देना स्टार्ट कर दिया। देखिए, आपको क्या करना है, एक छुआरा लेना है, जायफल लेना है जो कि आपके गरम मसाले के डिब्बे में आपको किचन में मिल जाएगा, और आपको एक बादाम की गिरी लेनी है। छुआरा आपको थोड़ा सा घिस लेना है, पूरा छुआरा आपको इस्तेमाल नहीं करना है, घिसना है थोड़ा सा छुआरा। ऐसे ही जायफल थोड़ी सी घिसनी है, पूरी जायफल नहीं लेनी है क्योंकि जायफल बहुत ज़्यादा गर्म होती है। तो जायफल भी आप बहुत थोड़ी सी लेंगे, और बादाम आपको आधा लेना है। इन तीनों को आपको, इन जो पाउडर बनाया है, आपको मिक्स करके थोड़ा सा शहद लीजिए, उसमें मिक्स करके बच्चे को चटाना स्टार्ट कर दीजिए। चाहे आपका न्यूबॉर्न बेबी हो, चाहे आपका बड़ा बच्चा हो, आप उसको जब ये स्टार्ट करेंगे देना तो उसको ठंड का असर ही नहीं होगा। आप कोशिश करिए कि ये स्टार्टिंग से ही आप देना स्टार्ट कर दें ताकि आपके बच्चे को बिल्कुल भी असर ना हो सर्दी का। अब दूसरी बात, अगर बच्चे को ये सब ऑलरेडी हो चुका है तब क्या करें। अगर आपके बच्चे को खांसी बहुत ज़्यादा है और गले में खराश भी है तो मैं आपको एक काढ़ा बताती हूँ, वो पिलाइएगा बच्चे को। आपका बच्चा एकदम ठीक हो जाएगा, 2 दिन के अंदर आपका बच्चा बिल्कुल ठीक हो जाएगा। उसके सारा कफ सब कुछ उसका पॉटी के थ्रू निकल जाता है। ये मेरे सब आजमाए हुए नुस्खे हैं जो मैं अपने बच्चों पे और अपने ऊपर भी आजमाती हूँ, तो आपके ऊपर भी बहुत कारगर रहेंगे। नुस्खा सुनिए क्या है। आपको लेने हैं 2 लौंग, 3 सिया मिर्च, काली जो गोल वाली मिर्च आती है वो लेनी है 3, 2 लौंग लेनी है, छोटा सा अदरक का पीस लेना है अगर आपके बच्चे को खांसी है तब। अगर नहीं है तो अवॉइड कर सकते हैं इस चीज़ को। थोड़ा सा अदरक का पीस लीजिए, और एक दालचीनी का छोटा सा टुकड़ा, उसको अच्छे से खौला लीजिए। अगर आप 1 कप पानी में उसको खौलाने के लिए रखिए, जब वो आधा कप रह जाएगा उसका कलर भी चेंज हो जाएगा, और उसके अंदर जब उसका कलर चेंज हो जाए तो उसमें आधी चम्मच हल्दी डाल दीजिए। जैसे ही हल्दी डालेंगे उसको अच्छे से पकने दीजिए, एक खत की लगने दीजिए, उसके बाद उसको उतार लीजिए। जब वो हल्का गुनगुना रह जाए उसको छानिए और उसमें शहद मिक्स करके बच्चे को पिलाइए। छोटा बच्चा है तो 1 चम्मच बहुत रहेगा, थोड़ा सा बड़ा है तो आधी कप। मैं आधी कप से ज़्यादा कभी किसी को देती नहीं हूँ, चाहे वो बड़ा हो या छोटा हो। तो आप आधी कप से ज़्यादा मत पिलाइए, ये मोर देन इनफ है। और सुबह और शाम पिलाइए। आप देखेंगे कि बच्चा 2 दिन के अंदर बिल्कुल ठीक हो जाएगा, उसका सारा कफ निकल जाएगा, खांसी तो एकदम रुक जाएगी, बिल्कुल भी खांसी नहीं होगी। नज़ला बह रहा होगा तो वो भी रुक जाएगा। ये नुस्खा मेरा आजमाया हुआ है और मैं रेगुलर इसको आजमाती हूँ, रेगुलर यूज़ करती हूँ इस नुस्खे को। एक नुस्खा और है, वो मैं आपको आपसे शेयर करना चाहती हूँ। इसमें क्या करना है, आपको पान होता है, पान की पीछे की डंठल ले लीजिए। पान की पीछे की डंठल, 1 चुटकी अजवाइन लेनी है आपको, और आधा बादाम का पाउडर पाउडर जैसे मैंने अभी बताया कि एक बादाम की गिरी लीजिए, उसका पाउडर बना लीजिए। ऐसे करके आपको उसका पाउडर बनाना है और उसको 1 कप पानी में पकाइए। जब वो पानी आपका आधा कप रह जाए उसको बंद कर दीजिए गैस को आप, और उसको छान कर शहद के साथ बच्चे को पिलाइए। छोटा बच्चा है, न्यू बॉर्न है, तो सिर्फ 1 टीस्पून उसके लिए बहुत है पूरे दिन में, और बड़ा है तो आधा कप से ज़्यादा बिल्कुल मत पिलाइएगा क्योंकि ये भी बहुत गर्म होता है। आप ये नुस्खे अगर आजमाएंगे तो आपके बच्चे को सर्दी खांसी ज़ुकाम कुछ भी नहीं होगा। मेरे ये सब आजमाए हुए नुस्खे हैं, मैं बच्चों को शुरू से यही देती आ रही हूँ। मैं दवाइयाँ कम देती हूँ और घरेलू नुस्खे ज़्यादा देती हूँ। इवन मैं अपने हस्बैंड को भी यही सब देती हूँ। तो पहले मेरे हस्बैंड को बिल्कुल भी यकीन नहीं था इन बातों पर, इन चीज़ों पर कि घरेलू नुस्खे कारगर होते हैं। वो कभी भी नहीं लेते थे, मेरी ज़िद पर उन्होंने लेना स्टार्ट किया और आज ये आलम है कि वो दवाई बिल्कुल भी लेना पसंद नहीं करते हैं, और बस उनको कुछ भी होता है मैं यही बना के दे देती हूँ उनको और वो बिल्कुल ठीक हो जाते हैं। तो आप भी ये सब चीज़ें आजमाइएगा। उम्मीद है आपको भी इससे बहुत फ़ायदा होगा जैसे कि मेरी फैमिली को हुआ है। अगर थोड़ा सा भी फ़ायदा मिले तो मुझे ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तक